साथियों बड़ौनी में जो बेहद दुखद घटना हुआ है सिटिंग स्टाफ के साथ उसको ज्वाइंट रिपोर्ट अभी मैं शो कर रही हूँ। ज्वाइंट रिपोर्ट देख सकते हैं। इसमें लिखा है कि दिनांक 9/11/24 को लाइन संख्या 06 प्लेटफॉर्म पर ट्रेन नंबर 1250 लखनऊ बरौनी एक्सप्रेस 8:10 में आई है और स्टेशन मास्टर द्वारा घंटेवाला सुलेमान एवं अमर कुमार को इंजन डिटैच करने के लिए भेजा। इंजन को डिटैच करने के दरमियान इंजन एवं LWL-RRM के बीच कांटावाला अमर कुमार दब गया, जिसे तत्काल उनकी मृत्यु हो गई। कार्यरत जो कर्मचारी थे वो स्टेशन मास्टर नागपुर लोको सेंटर राकेश रोशन, कांटेवाला अमर कुमार और कांटेवाला सुलेमान। ये सब इसका डेट दिखाया गया है। इसमें लिखा है कि इंजन का विवरण है WB75GKPWA4। उसके बाद निरीक्षण में ये दिखाया गया है कि इंजन संख्या WB375 एवं LWL-RRM 151578 ECO के साइड हावड़ा इंड के साइड बफर के बीच कांटावाला अमर कुमार दबा हुआ पाए गए एवं मृत थे। स्टेशन पर लगे सीसीटीवी फुटेज का अध्ययन किया गया, जिसमें निम्न तथ्य सामने आए। 1250 लाइन संख्या 06 में 8:10 पे आई। लोको सेंटर द्वारा इंजन का चार्ज लगाना लगभग 8:12 में 150 का कुछ 8:15 में लोड सहित फीलिंग पॉइंट्स पे लाया गया। पावर काम के तेल कांटावाला सुलेमान द्वारा 8:27 बफर मांगा गया। पुनः हाथ के इशारे से आगे बढ़ने का इशारा किया गया। कांटेवाला सुलेमान द्वारा 8:27 में लगभग बफर मांगा गया। पुनः हाथ के इशारे से आगे बढ़ने का इशारा किया। लगभग 8:28 में पुनः हाथ के इशारे से पीछे करने का इशारा किया। लगभग 8:29 में पुनः सुलेमान द्वारा तेजी से पीछे से भागकर आया और आगे बढ़ने का इशारा किया। 8:29 में कई लोग इंजन की ओर दौड़ते दिखे। इंजन एवं पावर कार LWL-RRM का CBC डिटैच समय 10:15 में करके सबको निकाला गया। 11:20 में बॉडी को ट्रैक से हटाया गया एवं 12:15 में एम्बुलेंस के द्वारा पोस्टमार्टम के लिए भेजा गया। जैसा कि सिग्नेचर से निष्कर्ष में यही लिख रहा है कि हम हस्ताक्षरी द्वारा घटना का अवलोकन, CCTV फुटेज, गवाहों के बयान एवं उपलब्ध साक्ष्यों के आधार पर इस निष्कर्ष पर पहुंचे हैं कि कांटेवाले मोहम्मद सुलेमान एवं कांटावाला अमर कुमार